हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थीं। एक दफ़ा आप अपने बाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लाईं, तो आपने पूछा कि बेटी कैसे आना हुआ? तो आपने अपने दुपट्टे का पल्लू खोला, उसमें से रोटी का आधा हिस्सा आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया और कहा कि बाबा, ये मैं आपके लिए तोहफ़ा लेकर आई हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कैसे? आप फरमाने लगी